हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको स्नोरिंग का ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। जो रात को सोते समय खर्राटे आते हैं उसका ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। ये ट्रीटमेंट कम से कम आपको 1 महीना तो करना ही पड़ेगा, पर आपको फ़र्क एक 5-6 दिन में नज़र आने लगेगा। तो ये इसके लिए आपको ये स्टार मैग्नेट चाहिए और साथ में ये मेथी चाहिए। ये जो मेथी है आपको ऐसे करके एक मेथी के एक एक दाने रख के सर्जिकल टेप में एक लाइन सी बना लेना है और इसको दोनों हाथ की रिंग फिंगर के मिडिल जॉइंट में आपको ऐसे करके लगा देना है। ये आपको बोथ हैंड में करना है। इस जो राइट हैंड की रिंग फिंगर है उसके भी मिडिल जॉइंट में और लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर के भी मिडिल जॉइंट में लगाना है। इसके बाद आपको ये जो 3 पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, आपको ये जो 3 पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, इस पॉइंट में, यहाँ पर इस पॉइंट में, इंडेक्स फिंगर में ये और ये पॉइंट, और मिडिल फिंगर में ये वाला जो पॉइंट है, इस पॉइंट में एक एक मेथी का सीड लगाना है रात को सोते समय। और एक जो मेथी का सीड है वो यहाँ पर लगेगा। ये जो पोर्शन आपके यहाँ पे उठा हुआ दिखाई दे रहा है ना, इस उठे हुए पोर्शन में यहाँ पर आपको एक मेथी का या फिर एक मूंग का दाना लगा करके सोना है रात को। तो अभी आप ये कुछ दिन लगाइए और अपने फीडबैक मुझे शेयर कीजिए प्लीज़। थैंक यू।